अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, क्या हाल है आप सबका। आई होप आप बिल्कुल ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। आज मैं आपके साथ अनबॉक्सिंग लेकर आई हूँ। एक सीरीज़ स्टार्ट करूँगी। मैंने काफ़ी सारी प्रोडक्ट्स जो हैं पाकिस्तान से मंगवाए हैं। एक फ्रेंड है, उनके थ्रू पाकिस्तान से मैंने मंगवाई हैं चीज़ें सारी। तो मैं अब वन बाय वन आपके साथ वीडियोज़ शेयर करूँगी और साथ साथ इनके रिव्यूज़ भी दूँगी लेटर ऑन। तो मैं आज सबसे पहले ऑर्गेनिक ट्रैवलर की जो स्किन केयर की प्रोडक्ट्स हैं वो मैंने जो ऑर्डर की थी, आज मैं वो आपके साथ अनबॉक्स करूँगी। मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने क्या क्या चीज़ें ऑर्डर की। बहुत ज़्यादा इनके पॉपुलर हुए हैं प्रोडक्ट्स और मेरा बहुत दिल था कि मैं ट्राई करूँ। तो बहुत एक्साइटेड हूँ मैं इनको इंशाल्लाह ट्राई करने के लिए। मैं आपको साथ साथ बताती हूँ कि मैंने क्या क्या ऑर्डर किया और क्या क्या इन चीज़ों को के बेनिफिट्स हैं और क्यों मैंने ऑर्डर किया। चलें जी, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। ये विटामिन सी का सीरम है इनका, ऑर्गेनिक ट्रैवलर का, विद हाइलुरोनिक एसिड और विटामिन ई भी है। अब इसके बेनिफिट्स ये हैं कि हाइड्रेट करता है स्किन को, रिड्यूस करता है आपके डार्क स्पॉट्स को, एक्नी स्कार्स जो हैं उनको भी सबको रिड्यूस करेगा, टाइम के साथ फेड कर देगा और आपकी हाइपर पिगमेंटेशन को भी ख़त्म करेगा। ठीक है, इसकी वजह से फिर स्किन आपकी ब्राइट भी होती है। विटामिन सी जो है वो ऑब्वियसली आपके सारे इन बेनिफिट्स के साथ आता है आपको स्किन पे अप्लाई करने के लिए। सिर्फ ये कि अगर आपकी बहुत सेंसिटिव स्किन है तो फिर आपको केयरफुली यूज़ करना होता है। ठीक है, डायरेक्शंस में उन्होंने लिखा हुआ है कि जी अप्लाई 2 to 3 pumps ऑफ द सीरम ऑन योर फेस, यूज़ योर फिंगर टिप्स। और उसमें ये कि आपने उसको अच्छा से एब्जॉर्ब कर लेना है। ये कि बहुत ज़्यादा आप उसको ज़्यादा आइज़ के करीब ना यूज़ करें क्योंकि ये समटाइम्स इची कर सकता है। ठीक है, तो बहुत एक्साइटेड हूँ मैं इसको ट्राई करने के लिए। मैं डेफिनेटली इन प्रोडक्ट्स को कुछ टाइम के लिए यूज़ करूँगी, ट्राई करूँगी और फिर मैं इनका रिव्यू देंगे। देखिए बहुत अच्छी बड़ी मज़े की बॉटल है और इसमें ये कि आपके पास 30 ml प्रोडक्ट है इसके अंदर। ठीक है, ये सूटेबल है ऑल स्किन टाइप्स के लिए। सेंसिटिव स्किन भी लगा सकते हैं लेकिन सिर्फ केयरफुली लगाएं। अगर आपको लगे ना कि थोड़ा सा भी आपको रैश कर रहा है या इची कर रहा है तो फिर आप अवॉइड करें इसको। ठीक है, पंप के साथ है बॉटल, बहुत अच्छी, और ये डेफिनेटली मैं ट्राई करूँगी। ये डे टाइम में लगाना सबसे बेस्ट होता है क्योंकि आप इसके साथ SPF भी ज़रूर लगाते हैं, सनस्क्रीन लगाएं ज़रूर। बाकी ये है कि आप जैसे रेटिनॉल है तो रेटिनॉल को आप हमेशा रात में यूज़ करते हैं। ठीक है, मैं पहले भी अपनी एक स्किन केयर की वीडियो में इस चीज़ को क्लियर कर चुकी हूँ। तो डेफिनेटली ये कि आई एम वेरी एक्साइटेड फॉर दीज। इंशाल्लाह मैं ट्राई करूँगी और फिर मैं इसका एक डिटेल रिव्यू आपको और भी दूँगी। नेक्स्ट प्रोडक्ट है जी मेरे पास, इसमें ग्लो टॉनिक। अच्छा जी, ये गोल्डन आवर इसका ग्लो टॉनिक है। ठीक है, जो बेसिकली आपका पोर मिनिमाइजिंग टोनर है इनका। काफ़ी अच्छे इसके भी रिव्यूज़ थे। मैं डेफिनेटली इनके सब प्रोडक्ट्स ट्राई करना चाह रही थी क्योंकि मैंने इतने अच्छे इसके रिव्यूज़ देखे हैं कि डेफिनेटली कौन नहीं चाहता आजकल कि आपकी स्किन अच्छी हो। ठीक है, स्किन अच्छी है तो आपका मेकअप भी अच्छा है। इसके जो क्लेम्स हैं वो यही हैं कि टाइटन करता है, रिड्यूस करता है आपके पोर साइज़ को, आपका जो डेड स्किन सेल्स हैं उनको टाइम के साथ आहिस्ता आहिस्ता ये रिमूव करता है क्योंकि ये केमिकल पीलिंग होती है। जितने भी टोनर्स हैं, ग्लो टॉनिक हैं, जितने भी एक्टिव्स के साथ आते हैं उनका यही एक्चुअल मकसद होता है। तो आपकी स्किन जो है ना वो बहुत रिफ्रेशिंग लगती है और उसमें एक नेचुरल ग्लो आती है। अच्छा, इस तरह से ये बॉटल है, इसकी 150 ml इसका साइज़ है और आपकी ये कि क्लियर है। ये इसको यूज़ करने का तरीका यही है कि आप मॉर्निंग और इवनिंग दोनों में इसको यूज़ कर सकते हैं अपनी स्किन को अच्छी तरह से क्लींस करके। तो आप उसके बाद इसको कॉटन पैड पे अप्लाई करके भी अपनी स्किन पे अप्लाई कर सकते हैं, या फिर आप के हाथ क्लीन हैंड्स के साथ आप थोड़े से ड्रॉप्स अपने हैंड पे डालें और आप उसके साथ भी अपने क्लीन स्किन के ऊपर जो है इसको पैड कर सकते हैं। थोड़ा सा ड्राई हो जाए तो आप बाकी के अपने सीरम्स इसके बाद ऐड कर सकते हैं। अच्छा जी, नेक्स्ट है मेरे पास ये रैपिड रिपेयर इनका मॉइस्चराइज़र। ये भी बहुत पॉपुलर इनका प्रोडक्ट है क्योंकि सबसे जो अच्छी चीज़ है इसके अंदर जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो बहुत अच्छे हैं। सेरामाइड्स हैं और नियासिनामाइड है जो सबसे बेहतरीन चीज़ें हैं आपकी स्किन को हाइड्रेट करने के लिए, स्किन की हाइपर पिगमेंटेशन को ठीक करने के लिए। नियासिनामाइड जो है वो बहुत अच्छा है आपके पोर्स को मिनिमाइज़ करने के लिए। तो इस वजह से आप ये डेफिनेटली इस तरह का मॉइस्चराइज़र अपनी स्किन केयर में ऐड कर सकते हैं। ठीक है, इसकी नई पैकेजिंग अब आई है, आई थिंक कल परसों उन्होंने लॉन्च किया, मैं देख रही थी उनके पेज पे। बहुत अच्छी लग रही थी वो भी। ये खैर मैंने ऑब्वियसली 1-1.5 महीने पहले ऑर्डर की थी तो उस टाइम पे ओहो ये थोड़ा सा लिड के अंदर आई थिंक लीक हो गया हुआ है। नो प्रॉब्लम।
जी, तो बहुत अच्छे सारे बेनिफिट्स के साथ ये भी एक बड़े बेहतरीन किस्म का मॉइस्चराइज़र है, जो आप डेफ़िनेटली ट्राई करें। सेरामाइड्स जो है ना, वो आपकी स्किन के टॉप की लेयर में होते हैं, ठीक है? जो आपकी स्किन का बैरियर है ना, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए सेरामाइड्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं, जो आपकी स्किन को ग्लोई लगाएँगे, आपकी जितनी भी कंसर्न्स ऊपर की हैं, वो सारी उनको रिमूव करते हैं, इसलिए बहुत ही अच्छे हैं। ये भी स्किन केयर में आप ऐड करें। इसको आप अपनी क्लिनजिंग, टोनिंग के बाद जो भी आप सीरम्स हैं अपने, वो पहले अप्लाई करें और फिर उसके बाद आप ये मॉइस्चराइज़र यूज़ कर सकते हैं, ठीक है? इसको आप डे एंड नाइट दोनों में यूज़ कर सकते हैं, इसमें कोई हर्ज नहीं है, सिर्फ ये कि मॉर्निंग में सनस्क्रीन डेफिनेटली ऐड करनी चाहिए। अच्छा जी, नेक्स्ट मैं खोलती हूँ इस बॉक्स में क्या है। ओ यस, जो इनकी बहुत पॉपुलर प्रोडक्ट है, मॉइस्चराइजिंग ब्राइटनिंग मॉइस्चराइज़र जो है इनका, ये येलो कलर का बहुत पॉपुलर आइटम है, ये इनका बहुत ही पॉपुलर प्रोडक्ट। तो ये तो डेफिनेटली मैंने ट्राई करना था। इसमें जो सबसे अच्छी चीज़ मुझे इसके इंग्रेडिएंट्स में लग रही थी, अल्फा आर्ब्यूटिन और जो कोजिक एसिड है विद विटामिन सी, ये तीनों इतना बेहतरीन कॉम्बिनेशन है। ऑनेस्टली ये आप लोग ज़रूर ट्राई करें। मैंने इतने अच्छे इसके रिव्यूज़ देखे हैं और ये यकीनन बहुत अच्छा होगा, ठीक है? ये ऐसे देखें 50 ml की बॉटल है पंप के साथ, बहुत ही बेहतरीन। इसके तो कलर्स ही इतने प्यारे हैं। अच्छा, जो क्लेम करते हैं ये वो यही है कि आपकी डिस्कलरेशन को ये ठीक करेगा, ट्रीट करेगा अच्छे से। जितनी भी, जैसे आपके चीक्स पे, चिन पे, फोरहेड पे, कहीं पे भी है, जो आपके डार्क स्पॉट्स हैं उनको भी फेड करेगा। जितनी हाइपर पिगमेंटेशन है उसको बेहतर करेगा, ठीक है? तो इसके क्लेम्स बहुत अच्छे हैं। कोजिक एसिड बहुत अच्छा है इन सब चीज़ों के लिए। आपकी स्किन में जब ये हाइपर पिगमेंटेशन, डार्क स्पॉट्स, ये सब चीज़ें कम होती हैं ना, डिस्कलरेशन बेहतर होती है, तो नेचुरली आपकी स्किन इवन टोन भी लगती है और उसके साथ साथ डेफिनेटली आपकी जो है वो ब्राइटनिंग इफेक्ट भी आता है स्किन के ऊपर, जो कि हम लोग हमेशा ही चाहते हैं कि हमारी स्किन जो है वो फ्रेश और ब्राइट लगे। तो ये इंग्रेडिएंट्स इसके बहुत अच्छे हैं और मैंने इसके बहुत ही अच्छे रिव्यूज़ देखे हैं। तो डेफिनेटली मैं इसको ट्राई करूँगी और फिर आई लेट यू गाइज नो कि ये किस तरह रहा। नेक्स्ट मेरे पास इनकी ग्लो SPF है। ये भी बहुत इनकी हाइप्ड है प्रोडक्ट। इसको ट्राई करने के लिए मैं बहुत एक्साइटेड हूँ। बल्कि जब मैं ऑर्डर कर रही थी तो उस टाइम पे ये 2 दफ़ा आउट ऑफ स्टॉक हुई है। एक प्रोडक्ट इनका जो मैं नहीं मंगवा सकी, वो इनकी लिप ट्रीटमेंट था, वो भी मेरा बहुत दिल था आ जाए, लेकिन उस टाइम पे आउट ऑफ स्टॉक थी, जिसकी वजह से मैं वो नहीं ऑर्डर कर पाई। तो अब अगर वो ऑनलाइन है अवेलेबल, जिन जिन लोगों को मिल सकती है वो ज़रूर ट्राई करें, क्योंकि वो डार्क पिगमेंटेड लिप्स के लिए बहुत बेहतरीन है, सब यही बताते हैं। तो अच्छा जी, इसमें जो है ये मेरे पास SPF है इनकी, जो ग्लो SPF के नाम से। इसमें टिंटेड भी आती है। आई डोंट नो ये टिंटेड है कि नहीं। अच्छा हाँ, ये टिंटेड वाली ही है। एक और भी आती है। अच्छा, एक और इनकी थी, वो आई थिंक वो थी एक्नी के लिए, ऑयली स्किन के लिए स्पेशली, तो थोड़ी सी मैटिफाइंग होगी, ठीक है? SPF तो लाजमी है स्किन पे, इसको भूलना नहीं है। ये SPF 60+ है, ठीक है? लिखा हुआ है इस पर भी। बड़ी अच्छी पंप वाली बॉटल है, अच्छा साइज़ है इसका। तो आपने जब भी अपनी स्किन पे कोई भी एक्टिव्स यूज़ करने हैं, तब भी आपने ज़्यादा सारी SPF मस्ट लगानी है सनस्क्रीन अपनी डे टाइम में। और अगर नहीं भी तो एवरीडे रूटीन में भी आप अपनी SPF को लाजमी ऐड करें स्किन केयर रूटीन में। बहुत बहुत बेनिफिट्स हैं इसके, आपकी स्किन को बहुत से डैमेजेस से ये बचाती है। तो इसलिए आपको इनिशियली तो फ़ौरन नहीं पता चलता है चीज़ें, लेकिन लॉन्ग टर्म यूज़ से आपको पता चलेगा कि आपकी स्किन जो है वो UV रेस को एब्जॉर्ब नहीं कर रही और उसमें कितना ज़्यादा आपको फ़ायदा लॉन्ग टर्म में रहेगा। और एजिंग में भी यही प्रॉब्लम होती है कि आपके जो जितनी भी रिंकल्स हैं और आपकी डार्क स्पॉट्स, जो एजिंग के स्पॉट्स बनते हैं, वो सबसे ज़्यादा सन के एक्सपोजर की वजह से बनते हैं। ये चीज़ें हम लोग को जैसे यंग एज में इतना पता नहीं चल रहा होता, लेकिन जैसे ही हम लोग 30 क्रॉस करते हैं, 35 क्रॉस करते हैं, तो हमारी स्किन पे वो चेंजेस इतने प्रोमिनेंट होने लग जाते हैं कि फिर उनको रिवर्स करना ईजी नहीं होता। तो इस वजह से जितनी जल्दी हो, जितनी यंग एज में हो, आप अपनी सनस्क्रीन मस्ट यूज़ करना शुरू करें। बहुत बहुत बेनिफिट्स हैं सनस्क्रीन के। तो नेक्स्ट मैं करती हूँ जी ये वाला बॉक्स ओपन। इस बॉक्स में मैंने इनके सीरम्स मंगवाए थे, जिसमें सबसे ज़्यादा एक्साइटेड मैं हूँ क्वेंच यूज़ करने के लिए। यस, ये क्वेंच सीरम जो इनका है ना, फेशियल सीरम, ये है तो ड्राई डल स्किन के लिए बेसिकली इन्होंने किया हुआ, क्योंकि ये ब्राइटनिंग है और ब्राइटनिंग तो आपको पता है हमेशा सबसे अच्छी थी। पैकेजिंग कितनी क्यूट है इन्होंने बनाई हुई, मैं तो बहुत इंप्रेस हुई हूँ। पाकिस्तान में हमारे इतने अच्छे ब्रांड्स आ गए हैं, ऑनेस्टली इतनी अच्छी चीज़ें हैं, इतने मतलब पैकेजिंग से लेके प्रोडक्ट की क्वालिटी से लेके हर चीज़ इतनी बेहतरीन। सेकेंडली एडवर्टाइज़ इतना अच्छा करते हैं और लोग यूज़ करते हैं, रिव्यूज़ देते हैं, बहुत दिल खुश होता है। तो ये कि आप ये भी ज़रूर ट्राई करें। मैं खैर इसको खोलती हूँ, देखती हूँ इसकी कैसी है बॉटल।
जी, तो ये देखें ऐसे है, इसका साइज़ ऑफ कोर्स छोटा सा ही है, लेकिन ऑब्वियसली क्योंकि आपने ये 1-2 ड्रॉप्स ही सिर्फ यूज़ करने होते हैं, इस पे लिखी हुई है सर्कुलर मोशन में अपने ड्रॉप्स यूज़ करें। ये जब आप अपनी स्किन को अच्छे से क्लेंस कर लें, उसके बाद टोन कर लें, टोनर यूज़ कर लें, टोनर यूज़ करके आप उसके बाद अपने सीरम्स यूज़ करते हैं और फिर मॉइस्चराइज़ करते हैं, ठीक है। तो इसके जो बेनिफिट्स हैं वो वही हैं कि ये ब्राइटनिंग है इसका इफ़ेक्ट, जो सबसे बेसिक इसका है, हाइड्रेट भी करेगा। जब ब्राइटन जो भी चीज़ आपकी स्किन पे कर रही है ना, डेफिनेटली वो आपके डार्क स्पॉट्स को और डलनेस को कम कर रही है, आपकी अनइवन स्किन टोन को बेहतर करता है, जो कि आपका लॉन्ग टर्म इफेक्ट इसका अच्छा यही आता है कि आपकी स्किन इवन लगने लग जाती है, जिसकी वजह से आपकी ऑब्वियसली ऊपर मेकअप करें वो भी अच्छा लगेगा, बगैर मेकअप के आपकी तब भी स्किन बहुत बेहतरीन। तो आई एम वेरी एक्साइटेड टू ट्राई दिस। अच्छा जी, नेक्स्ट प्रोडक्ट जो मैंने इनका ये सीरम ऑर्डर किया था, ये क्लियर के नाम से है, क्लियर फेशियल सीरम। ये बेसिकली आपकी ऑयली स्किन, एक्ने प्रोन स्किन वालों के लिए ये एक्ने का सीरम है, ठीक है, जो आपकी एक्ने को टारगेट करेगा, एक्ने के स्कार्स को टारगेट करेगा, आपकी जो स्किन की डलनेस हो जाती है एक्ने की वजह से, ड्राइनेस और डलनेस, उसको इम्प्रूव करेगा। तो आपकी एक्चुअली तो ये एक्ने को हेल्प करता है, ड्राई आउट करता है एक्ने को, क्योंकि इसके अंदर टी ट्री है जो सबसे इम्पॉर्टेंट है। जिन भी लोगों को एक्ने की प्रॉब्लम है वो डेफिनेटली टी ट्री के जो प्रोडक्ट्स होते हैं उनको यूज़ किया करें। अच्छा जी, ये आप देखें इस तरह से, इतनी सी बॉटल इनकी काफ़ी मतलब ज़रा छोटे हैं साइजेस मुझे लग रहे हैं सीरम्स के, लेकिन स्टिल ऑब्वियसली मैं ट्राई करूँगी तो फिर ही मैं ज़्यादा बेहतर इसको रिव्यू कर सकूँगी कि इसने कितना हेल्प किया। बाकी ये है कि आपके जब एक्ने को ये बेहतर करेगा तो डेफिनेटली आपकी एक्ने प्रोन जो स्किन है उस पर फेड अवे करेगा, आपके स्कार्स को भी मॉइस्चराइज भी करेगा और आपकी एक्ने को फर्दर आने से भी प्रिवेंट करेगा, क्योंकि इसके अंदर टी ट्री है जो कि बहुत इफेक्टिव होता है और बहुत अच्छा होता है आपकी एक्ने के लिए। अच्छा जी, नेक्स्ट मेरे पास है ये इनका रिवाइंड फेशियल सीरम, जो कि एंटी एजिंग है, जो बहुत अच्छा है आपके यूथफुल ग्लो के लिए। पैकेजिंग कितनी प्यारी है देखें, ट्रैवल फ्रेंडली है ऑफ कोर्स। छोटा सा स्किन केयर बैगेज बनाया हुआ है। अच्छा जी, तो इसको मैं ओपन करती हूँ, देखें ये भी उसी तरह से छोटी सी बॉटल में है, ठीक है। इसके जो सबसे बेहतरीन बेनिफिट्स हैं, बड़ी एक्साइटेड हूँ मैं इसके लिए भी। जो बेनिफिट्स हैं इसके वो ये हैं कि ये एक्चुअली आपकी एजिंग के जो साइंस हैं उसको फाइट करता है, मीन्स कि आपको ज़रा यंगर लुकिंग स्किन देगा, आपकी जो स्किन सैग कर रही है उसको इम्प्रूव करेगा और आपकी जो स्किन में प्लम्पनेस है उसको ऐड करेगा, ठीक है। जब प्लम्प करेगा आपकी स्किन को तो वो हेल्दी भी लगेगी, आपकी थोड़ी सी हाइपर पिगमेंटेशन को भी रिड्यूस करेगा, स्किन को इवन आउट करेगा। तो ये आप डे एंड नाइट इसको यूज़ करेंगे अपनी क्लिनजिंग के बाद, क्लिनजिंग और टोनिंग के बाद आप अपने सीरम्स को यूज़ करेंगे, बहुत अच्छे रहते हैं। अच्छा, ये भी ऐसे ड्रॉपर्स में ही हैं, तो सबसे अच्छी चीज़ जो है वो ये होती है कि ईजी टू यूज़ होते हैं। बेहतर होता है कि आप इनको अपने थोड़ा सा हैंड पे, फिंगर्स पे ही ड्रॉप ऐड करके तो करें, आप फेस पे भी डायरेक्ट ड्रॉप कर सकते हैं, लेकिन होता है क्या है कि यूजुअली लोग ड्रॉपर की जो टिप है उसको टच करते हैं अपनी स्किन के साथ और या उसको ऐसे स्वाइप कर रहे होते हैं, वो एक अच्छा तरीका नहीं है। हाइजीनिकली मैं उस चीज़ को रिकमेंड नहीं करती। ड्रॉपर जब भी हों आप उनको बेहतर ही होता है कि अपने हैंड पे डालें, थोड़ा सा हैंड पे ड्रॉप्स डालें और फिर उसके बाद उनको यूज़ करें, तो वो सबसे बेहतर होता है। क्योंकि जब आप उसको टच करते हैं आपकी स्किन पे और प्रोडक्ट्स भी लगे हुए हैं, वो फिर आप वापस उनको बॉटल के अंदर डाल देते हैं, वो चीज़ बिल्कुल भी अच्छी नहीं होती है। खैर एनीवेज़, ये बहुत लाइट वेट और फास्ट एब्जॉर्बिंग है जो क्लेम ये करता है, तो डेफिनेटली इसको मैं अभी यूज़ करूँगी तो मुझे तब पता चलेगा। एक ही हफ्ते में आपको बाज़ दफ़ा चेंजेस नज़र आने लग जाते हैं, तो डेफिनेटली मैं इसको कुछ वीक्स के लिए यूज़ करूँगी इन प्रोडक्ट्स को, और फिर जो है ज़्यादा बेहतर पता चल सकेगा। अच्छा, नेक्स्ट मेरे पास प्रोडक्ट है इनका, ये कॉफ़ी एक्सट्रैक्ट है, ठीक है। कॉफ़ी एक्सटेंसिव अंडर आई सीरम है, जो कि आपके डार्क सर्कल्स और पफी आइज़ के लिए बहुत अच्छा है। जो सबसे अच्छी चीज़ इसमें ये होती है, कॉफ़ी बेस्ड जितने भी सीरम्स हैं ना, उनमें ये होता है कि देखें कितनी क्यूट इसकी भी पैकेजिंग है, बहुत प्यारी पैकेजिंग है, छोटी सी, ठीक है। इसमें तो गोल्ड फ्लेक्स भी हैं, वाओ, वेरी नाइस। अच्छा, तो इसमें जो है ना अब ऐसा है कि सबसे जो अच्छी चीज़ जो ये करता है ना, क्या करता है कि आपकी जो आंखों के नीचे स्वेलिंग हो रही होती है ना, जो यूजुअली पफीनेस लोगों की हो जाती है, अब जब आप मॉर्निंग में उठते हैं तो सबसे ज़्यादा होती है, बहुत कॉमनली बहुत लोगों को ये होती है इस चीज़ की शिकायत। तो इस तरह के जो कॉफ़ी एक्सट्रैक्ट वाले सीरम्स हैं ना, वो क्या करते हैं कि आपकी जब आप उनको अप्लाई करते हैं ना ओवरनाइट, तो होता है कि वो आपकी जितनी भी स्वेलिंग है ना उसको रिड्यूस कर देते हैं, ठीक है। जैसे आप कह लें कि आप कह लें ना, जैसे आपके पानी है उसको आपकी बॉडी से निकालते हैं एक्स्ट्रा, ठीक है।
कॉफ़ी एक्चुअली क्या करती है, जब आप कॉफ़ी पीते हैं तो ऑब्वियसली वो डायरेटिक का काम करती है कि आपकी बॉडी का पानी जितना भी है उसको ज़्यादा से ज़्यादा एलिमिनेट करती है, तो उससे यूजुअली डिहाइड्रेशन भी हो जाती है अगर आप टू मच कॉफ़ी कंज्यूम करते हैं। तो यही इफेक्ट वो स्किन पे भी करती है। तो इसके लिए फिर ये होता है कि जब आपकी आंखों के नीचे की पफिनेस बेहतर होती है तो ऑब्वियसली वो आंखें थोड़ी बेहतर लगना शुरू हो जाती हैं। और साइड बाय साइड कॉफ़ी के एक्सट्रैक्ट्स जो हैं वो नेचुरली आपके जो डार्क पिगमेंटेशन होती है आंखों के अराउंड, जो डार्क सर्कल्स हैं, उसको भी ज़रूर रिड्यूस करती है। ठीक है, तो आप ये भी डेफिनेटली यूज़ कर सकते हैं जिन लोगों को शिकायत है डार्क सर्कल्स की और मतलब पफिनेस की भी आंखों की। तो मैं आपको बताती चलूँ इन सब की प्राइसिंग जो है, जैसे ये जितने सिरम्स हैं ना, ये अराउंड 1400 हैं। सारे वेबसाइट पे आप देखें ना तो ये कॉफ़ी वाला जो है ये 1750 का है, और क्लियर जो है ये भी 1400 का है, क्वेंच जो है ये भी 1400 का है। इस वक्त उन पे उनकी सेल चल रही है तो वो जैसे 1050 के ये हुए हैं। SPF जो है इनकी वो 1800 की है, इस वक्त सेल में 1350 की लगी हुई है। फिर जो रैपिड रिपेयर है उसमें न्यू पैकेजिंग आ गई है, उसमें 2 साइजेज़ इन्होंने निकाले हैं। ये पहला 50 ml साइज़ था, ये वाला 1350 का है इस वक्त, वैसे 1800 का था। जो बड़ा साइज़ है 100 ml वो 2600 का है और इस वक्त 1950 का हुआ है। ठीक है, बाकी इसमें जो ये ब्राइटनिंग मॉइस्चराइज़र है ये भी 2000 का है, इस वक्त ये 1500 का हुआ है। ठीक है, तो मतलब आप ये देखें कि बहुत अच्छी इनकी रीज़नेबल प्राइसेस हैं और अभी तो सेल चल रही है, ज़रूर आप लोग अवेल करें। मैं इनके प्रोडक्ट्स को ट्राई करूँगी और एक और रिव्यू आप लोगों को ज़रूर दूँगी जिसमें मैं आपको बताऊँगी कि ये कितने इफ़ेक्टिव और कितने अच्छे थे। आई होप आपको अच्छी लगी होगी आज की वीडियो। ज़रूर लाइक किया करें, शेयर किया करें, सब्सक्राइब किया करें मेरे चैनल को और अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।